अस्सलामुअलैकुम। आज हम करेंगे तोतों की केज की सफाई, और सफाई से बीमारियां भी दूर हो जाएंगी। इनकी जो बीमारी आएंगी अब वो दूर रहेंगी। और मैंने अपनी आईडी के अंदर तोतों का सॉफ्ट फूड बताया कि क्या देना चाहिए, उनको कौन से कैल्शियम देना चाहिए, सबकी वीडियो डाली हुई है। जिसने नहीं देखी वो जाके देख सकता है। और इस वीडियो का लाइक एम 1000 है। आप जल्दी जल्दी मेरे 1000 सब्सक्राइबर करा दीजिए, ताकि मैं आपको नया सेटअप बनाएंगे हम, वो आपको वीडियो जल्दी से जल्द आ सके। और अगर किसी को कोई एडवाइस चाहिए कि हम बर्ड को कैसे केयर करें तो मुझसे कमेंट में पूछ सकता है। और ये मैंने बर्ड पिंजरा जो साफ़ हुआ तो उसकी बाद की वीडियो देखें। अल्लाह हाफिज़।